अलहमद रब्बिल आलमीन वसलात वस्सलाम अला रसूल करीम अल्लाह का बड़ा करम है मुबारक का दूसरा अशरा दूसरे दस दिन शुरू हो चुके हैं जैसे कि हमने पिछली दफ़ा भी ये बात शेयर की कि दूसरे अशरे की दुआ जो है वो अल्लाह मगफिर लना सुनो बना या आलमीन अल्लाह मगफ़िर ना जुनू बना अल्लाह हमारे गुनाह बख्श दे हमारी खताओं से दरगुजर फरमाए आलमीन यही दुआ हर वक्त मांग सकते हैं हम उर्दू में मांगे अरबी में मांगे हमारी मगफरत कर दे हमारी खताओं से खताओं को माफ़ कर दे ए आलमीन आमीन या यामी जैसे कि हमने शुरू में बात की थी अल्लाह ने फरमाया कि ये रोज़े हमने इसलिए फ़र्ज़ किए हैं ताकि तुम मुतकी बन जाओ और फिर फरमाया था कि गिनती के चंद दिन हैं मेरे भाइयों और अज़ीज़ों दुनिया में हम जब रहते हैं देखते हैं कि मुख्तलिफ निशानी हैं मुख्तलिफ़ चीज़ों की घर का जो है एक पता होता है जिसे एड्रेस कहते हैं वो हमारे घर की निशानी है अल्लाह ने अगर मोटरसाइकिल दी है कार दी है उसकी भी निशानी है कि उसका एक नंबर है नंबर प्लेट होती है उसकी कहीं जाते हैं किसी शहर में अगर ट्रेन से सफ़र कर रहे हैं हर स्टेशन पर एक नाम लिखा हुआ है ये उसकी निशानी है इसी तरह दुनिया में निशानियों ही के वजह से हम एक दूसरे से पहचाने जाते हैं गाँव के नाम है शहरों के नाम है मुल्कों के नाम हैं ये निशानियाँ पहचान के लिए हैं तो हमने जो तकवे की बात की थी मुतकी होने की बात की थी अल्लाह से दुआ है कि मुझे और आपको मुतकी लोगों में शामिल करे तो अल्लाह ने मुतकी लोगों की भी निशानियाँ बताई हैं आज हम देखेंगे और गौर करेंगे कि अल्लाह करे मुझ में और आप में इन चंदनियों निशानियों में से भी कोई एक निशानी हमारे में भी अगर हो तो अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा करेंगे कि अल्लाह का शुक्र है होनी तो जो अल्लाह ने कहा था कि सब निशानी होनी चाहिए मगर हम बहुत कमज़ोर हैं इंसान हैं दुनिया में रह रहे हैं अल्लाह करे ये जो चंद निशानी हैं इन में से भी कुछ निशानियाँ हम में आ जाएँ आमीन अल्लाह ने फरमायाज़ीना फिस मुत्तकी लोगों की ये निशानी है अल्लाह कि वो तंगी तुर्शी में भी खर्च करते हैं और जब उन्हें फरागत हो तब भी खर्च करते हैं अल्लाह अकबर बहुत अजीब बात कही है मेरे रब ने ना हमारा तो ये हाल है तंगी तुर्शी अगर अल्लाह माफ़ करे हो जाए तो हम क्या करेंगे खुदा ने इतना दिया है फिर भी तो फीक नहीं होती कि हम खर्च कर सकें ना अपने इर्द गिर्द नज़र दौड़ाएं उस गांव में जिस गांव में हम रहते हैं या जहां भी सुनने वाले हैं जहां भी हम रहते हैं कितने लोग हैं पहले तो हम खुद अपने आप ही को देखें मुझे और आपको खुद पता है कि अल्लाह ने हमें कितना दिया है चाहे ज़माने से दुनिया से हम छुपा कर रख सकते हों रख सकते हैं रखा है लोगों ने मगर अल्लाह को तो पता है कि मेरे पास कितना है ना अल्लाह ने फरमाया कि वो तंगी तुर्सी में भी खर्च कर दें हम जैसा दुनिया का लिहाज नहीं है कि सब कुछ दिया है फिर भी खर्च नहीं करते तंगी तुर्सी से मुराद यही नहीं है मेरे भाइयों कि हम भूखे मर रहे हों बाद मरतबा ऐसा होता है कि अपना खर्च करके थोड़ा सा पेट काट कर देना पड़ता है ये ये मुतकी लोगों की ये निशानी है वो हर हाल में समझते हैं कि अल्लाह की राह में देना हम पर हक है ये माल में उनका हिस्सा है तो अल्लाह ने फरमाया फिकून फिस वर्राए चाहे इन्हें तंगी हो या तुरशी हो इन पर ये मेरी राह में खर्च करते हैं अंदाज़ा लगाइए दिल टटोल कर देखे हम अपना कि इन दोनों हालतों में से हम खर्च करते हैं कि नहीं करते हैं कोशिश करें मेरे अज़ीज़ों मेरे बुज़ुर्गों हर किसी को अकेले अकेले अपने रब के यहाँ हिसाब देना है कि हम अपने अल्लाह की राह में खर्च किया करें बड़ी आसान सी निशानी है कोई मुश्किल नहीं है इसे ढूंढने में मैं ख़ुद मालूम कर सकता हूँ अभी ना अल्ला दीनाफ़ून अफर राय वदर राय वलकाजमी अल और ये वो लोग हैं मुत् लोगों की एक और निशानी ये है कि का बलका जमीन गैज़ कि ये अपने गैज़ पर अपने गु़स्से पर काबू पाते हैं अंदाज़ा लगाइए दो मिनट के लिए सोचिए कि हमें जब गुस्सा आता है और याद रखिए गुस्सा हमेशा हमें उन पर आता है जो हमसे कमज़ोर होते हैं जो हमसे ताकतवर हैं उन पर कभी गुस्सा नहीं आएगा हमें ना किसी करोड़पति पर गुस्सा नहीं आएगा हमें किसी वडेरे पर गुस्सा नहीं आएगा हमें ऐसे गुजर रहा है सामने से गुस्सा नहीं आएगा हमें गुस्सा किस पर आता है सबसे ज्यादा गुस्सा तो हमें जो सबसे गुस्से वाली चीज़ है अपने बीवी बच्चों पर आता है भाई कि सबसे आसान ईजी टारगेट होते हैं उसके बाद हर वो आदमी जो हमसे नीचा है हमसे कमजोर है उस पर हमें गुस्सा आता है ये वो चीज़ है मुत्तकी लोगों की निशानी है कि जब अपने से नीचों पर गुस्सा आए तो उसे कंट्रोल करें आप मीन अलगैज़ अपने गुस्से पर काबू पाने वाले हैं वलाफीनास और लोगों पर बहुत आफियत वाले हैं ये इंसानों पर कहाफियन वल आफीन नास का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है ना बलकाजम अलगैज़ वल आफीना के लोगों के ऊपर आफियत वाले हैं लोगों पर मोहब्बत वाले हैं लोगों से रहमत के साथ पेश आते हैं आजजी के साथ पेश आते हैं नेवड़त के साथ पेश आते हैं हर किसी से इस तरह मिलते हैं कि वो ये समझता है कि मेरे से झुक मिल रहे हैं ये आजिज़ होकर मिल रहे हैं जिसे कहते हैं कि खाक सारी है इनके अंदर ये तखबे वाले लोगों की निशानी बताइए बड़ी आसानी निशानियाँ है। हैं फ़िलहाल हम इन ही निशानियों का जिक्र करते हैं कि अपने आप पर गौर करें कि मैं तंगी तुरशी में ख़र्च करता हूँ या नहीं अल्लाह तंगी तुरशी से हम सबको महफूज रखे और जो कुछ उसने दिया हुआ है खुशहाली हमारे पास इसमें से मैं ख़र्च करता हूँ कि नहीं गुस्सा जब मुझे आता है तो उसे पी जाता हूँ या नहीं पी जाता हूँ और लोगों के साथ भलाई और ख़ैर का सलूक करता हूँ या नहीं करता हूँ अच्छी तरह मिलता हूँ मिलनसारी से या नहीं मिलता हूँ यही मुतकी लोगों की निशानियों में से चंद निशानियाँ हैं अल्लाह से मेरी दुआ है कि मुझ में और आप में ये निशानियाँ पैदा कर सके ताकि हम भी तकबे का कुछ मज़ा लूट सकें कुछ शरूर हासिल कर सकें कुछ रम्स हमें भी मिल जाए ये सारी चीज़ें बहुत आसान है मेरे अजीजों इनमें से कोई भी मुश्किल नहीं है काश मुत्तकी लोगों की ये निशानी है मुझ में आप में हम सब घरवा हमारे सब गवालों में दोस्त यार अजीज़ व अकरबा में आ जाएं आमीन या अहिलामीन ए hey अल्लाह हमें भी मुतकी बना और हमारी आस औलाद को भी मुतकी बना दे वमा अलैना इल्ला अल बलाग व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन